काली बाई मेडिसिन 200 की पोटेंसी में आपको यूज़ करनी है। अगर आपको कफ बहुत ज़्यादा बनने लग गया है, विंटर्स के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा कफ बन रहा है, प्लस आपका जो कफ है वो मॉर्निंग में ज़्यादा बन रहा है और आपका वाइट बलगम आ रहा है, बार बार खांसने से आ रहा है और इसके साथ आपको जुकाम भी बनी हुई है, जो काफ़ी लॉन्ग टाइम तक बनी हुई है, उनको 10-15 दिन हो गए हैं जुकाम को बने हुए और सही भी नहीं हो रही है। तो इस कंडीशन में आप काली बाई 200 मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। दिन में 2 बार, एक्यूट प्रॉब्लम है तो आप दिन में 3 बार भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है कफ़ के लिए, स्पेशली मॉर्निंग कफ़ के लिए और आपकी जुकाम के लिए। तो आप ये मेडिसिन यूज़ करके देखिए, आपको बहुत बेटर रिजल्ट मिलेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।